अस्सलाम वालेकुम जी। बारिश के बाद मौसम बहुत ही प्यारा हो गया और कोरोना तो कोरोना है, पतंगबाजी शुरू हो गई और पार्क्स देखें जी पानी की वजह से ज़रा भर गई हैं। अब ज़रा को 2 दिन बच्चे नहीं खेलेंगे। सन्नाटा है, शोर नहीं है फ़िज़ा में, सिर्फ़ और सिर्फ अज़ान की आवाज़ें आ रही हैं और कुछ नहीं। हवा होने की वजह से लोग पतंगबाजी शुरू हो गए हैं। हमारे घर के साथ एक खाली प्लॉट है, उसमें पानी जमा हो गया, ये भी 1-2 दिन में सूखेगा। लाइट गई हुई है, लोग छतों पे चढ़े हुए हैं जी, पर मौसम अच्छा है, हवा बहुत ज़्यादा है। हवा इतनी ज़्यादा है जी कि बाल बिखर रहे हैं और मौसम ऐसा है कि बस दिल करता है ऊपर ही बैठने। खैर अभी अज़ान हो जाएगी, असर की नमाज़ पढ़ने भी जाना है। और ये हमारे टाउन के मनाज़र हैं। पतंगबाजी भी हो रही है, परिंदे भी अच्छे मूड में फ्लाई कर रहे हैं। कपड़े उड़ रहे हैं जी हवा से। अज़ान स्टार्ट हो गई है व्यूअर्स। आज की वीडियो को यहाँ एंड करते हैं, अगली फिर वीडियो बहुत जल्दी अपलोड करूँगा। अल्लाह हाफिज़।